सामान ले इतना डरो का है सभी। अरे यार अरे 2 पनीर लेके गए 2 किलो खाली भी हुई उतना डरा है तो केल दौड़ के जाऊंगा मार तो बोले 2 चढ़ाएंगे घरे आम और हवा से हो गई थी तो वहाँ मोड़ पर 3 गोटे खड़ा एक पारो बस जानले एक पल्सर बनाना और बाद 3 गोटे पार हो रहा है समझ ली दूसरा दूसरा आगे आगे हम पीछे पीछे बाकी मतलब गाड़ियों में हमने पार होते और बाद में एक मिनट ध्यान में करने चाहिए पता ना इधर 3 गोटे पार हो हम लोग को उधर बम फैले आप लोग